कायक नगर बॉयज आलेल्या सर्व गणेश भक्तांचे सहर्ष स्वागत करीत आहे। DJ Sai. अरे भावा, हम किसी की बाप के गुलाम नहीं होते। हम पहले भी बादशाह था और आज भी बादशाह है। ना सजा ना माफी, पूरी दुनिया के लिए सिर्फ कायक नगर काफी। 1 2 3 go. दुनिया डर से चलती है और हम स्टाइल से। जो हमसे चले वो थोड़ा साइड से चले। As the bass, you know. अरे आमच्या दुश्मनी पाप आहे, कारण आमचे आराध्य दैवत तुमच्या बाप आहे। मेरी दुश्मनों को 100 मौके मिलेंगे मुझे मारने के लिए, लेकिन जिस दिन मुझे सिर्फ एक मौका मिलेगा उस दिन मैं उन्हें दूसरा मौका नहीं दूंगा। बाय। आपल्याकडे गन नाही पण जाते दम आहे। आपल्याकडे बायलोग नाही पण आपल्याकडे आपली मित्र आहे। कायक नगर बॉयज आलेल्या सर्व गणेश भक्तांचे सहर्ष स्वागत करीत आहे।